बार ट्रेन में दो दो इंजन क्यों लगे होते हैं और क्या दोनों इंजनों को कंट्रोल एक लोको पायलट करता है, आइए जानते हैं। लेकिन इससे पहले हर बार की तरह रेल फैन वाले इस वीडियो को एक लाइक कर देना। असल में ऐसा एक्स्ट्रा पावर और स्पीड मेंटेन करने के लिए किया जाता है, क्योंकि अकेला इंजन कभी कभी पूरी ट्रेन को खींच नहीं पाता, इसलिए इसमें दूसरा इंजन लगाया जाता है। और वहीं इन दोनों इंजनों को कंट्रोल सिर्फ एक लोको पायलट करता है, लेकिन दोनों इंजन कंट्रोल केबल से जुड़े होते हैं, जिससे आगे वाला इंजन यानी लीड लोको पीछे वाले टी रेल लोको को कंट्रोल करता है।